गुड मॉर्निंग भाई। गुड मॉर्निंग। मेरा नाम राम सिंह है, हिमाचल प्रदेश में रहने वाला हूँ, सोलन डिस्ट्रिक्ट है मेरे। तो हमारे ऑफलाइन है सतीश जी और मनीष जी पहली बार मीटिंग दे रहे थे सोलन में। मैं यूँ ही आ गया इनके साथ, इन्होंने बोला कि मीटिंग अटेंड कर लो। मैंने कहा कर लेते हैं। मैं चला गया मीटिंग में। जब मनीष जी ने इसके बारे में बताया, मतलब ये सतीश जी ने बताया कि आप देखो इस मीटिंग को, जूम मीटिंग को कर लो, अटेंड कर लो, उसके बाद आपने जो है प्रोडक्ट के बारे में सोच लेना। ठीक है। कोई 5-6 दिन के बाद मैंने शायद प्रोडक्ट मैंने आईडी लगाई थी अपनी। यस। तो मुझे थे जी थोड़ा ज़्यादा सांसों का प्रॉब्लम था। मेरे घर से कुछ दूरी पर, मतलब यही होगा कोई 50-60 मीटर के करीब मुझे चढ़ाई में चढ़ना पड़ता था। तो मैं 2 बार बैठता था वहाँ, तब जाके मैं सड़क में पहुँचता था। यस यस। जब इसको मैंने इस्तेमाल किया तो 10 दिन में, आप यकीन नहीं करेंगे, 10 दिन में मुझे फर्क पड़ गया था। यस। एक है। और दूसरा, मैंने पूरा प्रोडक्ट लिया और मेरा बेटा है यानी हेल्थी, उसकी वेट थी 125 kg। अब जी उसकी वेट है 123 kg, यानी कि 15-20 दिन में घट गया। यस यस। अच्छा, पेन ऑयल जी, मेरे संधि थे, संधि की घुटनों में और कमर में इतनी दर्द होती थी, चल भी नहीं सकते थे। और उन्होंने सिर्फ 3 दिन मालिश की और 3 दिन में रिजल्ट आ गया, उनका दर्द गया। और ये तुलसी है सर, तुलसी ऐसी चीज है, ये भी एक किस्म से अमृत है। यस। चाय में डालो, पानी में डालो। मैं खुद भी यूज कर रहा हूँ इसको। Yes. खांसी, जुकाम, नजला उसको दूर कर